कभी भी आप एमटी के अगर केम रोकर खोले तो देखिए हमारे नए केम रोकर, पहले आपको चेक कराए थे नए केम रोकर, इधर आइए, ये देखिए ये ब्रांड न्यू केम रोकर है, एकदम ओके रिपोर्ट, जिसकी पिन वगैरह कुछ भी नहीं कटी हुई, देख रहे हैं ना, निशान भी लगा हुआ ओरिजिनल का और सब कुछ ओके रिपोर्ट है। और ये रहे हमारे वो रोकर जो कट चुके, गाड़ी के अंदर बड़ी गंदी आवाज़ आ रही थी, ये देखिए, देख रहे हैं रोकर कितनी गंदी तरीके से कटे हैं। ये है सप्लाई के, जो आजकल लोग सप्लाई के रोकर डाल देते हैं और ये चलते नहीं है, थोड़े टाइम बाद ही ये पूरे कट जाते हैं। देखिए केम शाफ्ट भी कट गई इसकी, और सबसे पहले ये डीकम्प्रेशर वाला जो ये रोकर आता है ये कटता है, और उसकी वजह से गाड़ी आवाज़ परफॉर्मेंस बेकार हो जाती है इसकी, और गाड़ी आवाज़ बहुत ज़्यादा करती है। तो कभी भी ये गलती ना करें, अगर इस गाड़ी के अंदर एमटी के अंदर परफॉर्मेंस आपको चाहिए तो हमेशा जेन्युइन ही केम रोकर डालें, जो ये है। जेन्युइन महंगे जरूर है पर होते बिल्कुल बढ़िया क्वालिटी के, और ये लोकल डालेंगे बार बार खोलना पड़ेगा। ये दूसरी बार बंदे ने खुलवाया, अब मैंने खोला है, अब मैं डालूंगा इसके अंदर जेन्युइन एकदम ओके रिपोर्ट।